छत तक रंग भरने की पतंगी लटकी होती थी। कुछ नई, कुछ पुरानी और कुछ ऐसी जंग के कागज पर वक्त के निशान थे। दुकान वाला अक्सर कहता था, पतंग की असल खूबसूरती उड़ने में नहीं, कटने से पहले की बुलंदी में होती है। तब ये बात अजीब लगती थी, फिर तुम मिले और समझ आ गई। ये कैसी उड़ान थी जो थम सी गई, ये कैसी दुआ थी जो कम सी गई। हमने आसमान को अपना समझ लिया था, मगर किस्मत की डूर कहीं गुम सी गई। तुम्ही छतों पर जाना पसंद था, खास तौर पर सर्दियों की धूप में। हवा चलती, पतंगी नाचती और तुम बच्चों की तरह खुश हो जाती थे। मैं पूछता, इतनी खुशी किस बात की? तुम आसमान की तरफ देख कर कहते, क्योंकि कुछ चीजें जमीन पर रह कर नहीं समझी जाते। मैं हंस देता था, मगर तुम संजीदा होती थी। एक दिन हम दोनों ने एक ही पतंग उड़ाई थी। डोर मेरे हाथ में थी और तुम हवा का रुख बता रही थी। पतंग बहुत ऊंची चली गई थी, इतनी मची कि हमें लगा शायद अब कभी नीचे ना आए। फिर चांद और पतंग ना आसमान में कहीं दूर बाती चली गई। तुम तीर तकों से देखती रही, फिर आहिस्ता से बोले, हर खूबसूरत के हमेशा नहीं रहती। मैंने जवाब दिया, मगर ये वापस आ सकती है। तुमने सर हिला दिया, सब वापस नहीं आते। न कोई शौर था, न कोई शिकस्त हुई, बस हाथों से एक नरम सी रुखसत हुई। हमने जिसे अपना आसमान समझा था, वही निगाहों से उझल हुए। तुम्हारे बाद मैं कई बार छत पर गया हूं, हवा भी चलती है, आसमान अब भी वैसा ही है। पतंगी अब भी उड़ती है, मगर उनमें कोई भी उस पतंग जैसी नहीं लगती। शायद इसलिए कि मसला पतंग का नहीं था, मसला उस शख्स का था जो मेरे साथ आसमान देखता था। अब हर रंग फीका सा लगता है, हर मंजर तन्हा सा लगता है। जो शख्स कभी मेरी बुलंदी था, उसके बाद आसमान भी छोटा सा लगता है। लोग कहते हैं जो कट जाए उसे भूल जाना चाहिए, मगर दिल अजीब चीज है, वो कटी हुई पतंगों का भी इंतजार करता है। हालांकि जानता है कि वो कभी वापस नहीं आते। रात के आखिरी हिस्से में मैं कसर छत पर खड़ा, खाली आसमान देखता हूँ। अब सोचता हूँ शायद मोहब्बत भी पतंग जैसी होती है। हम
थामते हैं, हवा के साथ उसे ऊपर ले जाते हैं और फिर एक दिन बगैर किसी ऐलान के दूर हाथ से निकल जाती है। हमने मोहब्बत को पतंग जाना था, हर ख्वाब को अपना आसमान माना था, फिर जाना कुछ रिश्ते कट भी जाएं तो उनका रंग उम्र घर साथ रहता है। अगर कभी सर्दी आती किसी दोपहर, तुम किसी चक्कर के लिए घूर चलाती हुई तकनू दूध थे और दिल अचानक पाही हो जाए तो रुक जाना क्योंकि मुमकिन है वो सिर्फ दे पतंग ना, वो किसी ऐसी मोहब्बत की याद हो जिसने तुम्हें आसमान को दिखाया मगर खुद हवा के साथ की ओर खो गए। और तुम मेरी छत तक रंग भरने की पतंगी लटकी होती थी, कुछ नई, कुछ पुरानी और कुछ ऐसी जंग के कागज पर वक्त के निशान थे। दुकान वाला अक्सर कहता था पतंग की असल खूबसूरती उड़ने में नहीं, कटने से पहले की बुलंदी में होती है। तब ये बात अजीब लगती थी, फिर तुम मिले और समझ आ गई ये कैसी उड़ान थी जो थम सी गई, ये कैसी दुआ थी जो कम सी गई। हमने आसमान को अपना समझ लिया था मगर किस्मत की डोर कहीं गुम सी गई। तुम्हीं छतों पर जाना पसंद था, खास तौर पर सर्दियों की धूप में हवा चलती, पतंगी नाचती और तुम बच्चों की तरह खुश हो जाती थे। मैं पूछता इतनी खुशी किस बात की, तुम आसमान की तरफ देख कर कहते क्योंकि कुछ चीजें जमीन पर रह कर नहीं समझी जाते। मैं हंस देता था मगर तुम संजीदा होती थी। एक दिन हम दोनों ने एक ही पतंग उड़ाई थी, डोर मेरे हाथ में थी और तुम हवा का रुख बता रही थी। पतंग बहुत ऊंची चली गई थी, इतनी मची कि हमें लगा शायद अब कभी नीचे ना आए। फिर चांद और पतंग ना आसमान में कहीं दूर बहती चली गई। तुम मंदिर तकों से देखती रही, फिर आहिस्ता से बोले हर खूबसूरत चीज हमेशा नहीं रहती। मैंने जवाब दिया मगर ये वापस आ सकती है। तुमने सर हिला दिया, सब वापस नहीं आते। न कोई शौर था न कोई शिकस्त हुई, बस हाथों से एक नरम सी रुखसत हुई। हमने
जिसे अपना आसमान समझा था, वही निगाहों से उछल हुए। तुम्हारे बाद मैं कई बार छत पर गया हूं, हवा भी चलती है, आसमान अब भी वैसा ही है, पतंगी अब भी उड़ती है, मगर उनमें कोई भी उस पतंग जैसी नहीं लगती। शायद इसलिए कि मसला पतंग का नहीं था, मसला उस शख्स का था जो मेरे साथ आसमान देखता था। अब हर रंग फीका सा लगता है, हर मंजर तन्हा सा लगता है। जो शख्स कभी मेरी बुलंदी था, उसके बाद आसमान भी छोटा सा लगता है। लोग कहते हैं जो कट जाए उसे भूल जाना चाहिए, मगर दिल अजीब चीज है, वो कटी हुई पतंगों का भी इंतजार करता है। हालान के जानता है कि वो कभी वापस नहीं आते। रात के आखिरी हिस्से में मैं कसर छप्पर खड़ा, खाली आसमान देखता हूँ, और सोचता हूँ शायद मोहब्बत भी पतंग जैसी होती है। हम पूरी ताकत से उसे थामते हैं, हवा के साथ उसे ऊपर ले जाते हैं, और फिर एक दिन बगैर किसी ऐलान के दूर हाथ से निकल जाती है। हमने मोहब्बत को पतंग जाना था, हर ख्वाब को अपना आसमान माना था, फिर जाना कुछ रिश्ते कट भी जाएं तो उनका रंग उम्र घर साथ रहता है। अगर कभी सर्दी होती किसी दोपहर, तुम किसी चक्कर के लिए घूर चलाती हुई पैकनू दूधी थे, और दिल अचानक पाही हो जाए तो रुक जाना क्योंकि मुमकिन है वो सिर्फ दे पतंगना, वो किसी ऐसी मोहब्बत की याद हो जिसने तुम्हें आसमान को दिखाया, मगर खुद हवा के साथ भी उड़ खोगे। और तुम मेरी छत तक रंग भरने की पतंगी लटकी होती थी, कुछ नई, कुछ पुरानी, और कुछ ऐसी जंग के कागज पर वक्त के निशान थे। दुकान वाला अक्सर कहता था, पतंग की असल खूबसूरती उड़ने में नहीं, कटने से पहले की बुलंदी में होती है। तब ये बात अजीब लगती थी, फिर तुम मिले और समझ आ गई,
ये कैसी उड़ान थी जो थम सी गई, ये कैसी दुआ थी जो कम सी गई। हमने आसमान को अपना समझ लिया था, मगर किस्मत की डूर कहीं गुम सी गई। तुम्ही छतों पर जाना पसंद था, खास तौर पर सर्दियों की धूप में। हवा चलती, पतंगी नाचती और तुम बच्चों की तरह खुश हो जाती थे। मैं पूछता, इतनी खुशी किस बात की? तुम आसमान की तरफ देख कर कहते, क्योंकि कुछ चीजें जमीन पर रह कर नहीं समझी जाते। मैं हंस देता था, मगर तुम संजीदा होती थी। एक दिन हम दोनों ने एक ही पतंग उड़ाई थी। डोर मेरे हाथ में थी और तुम हवा का रुख बता रही थी। पतंग बहुत ऊंची चली गई थी, इतनी मची कि हमें लगा शायद अब कभी नीचे ना आए। फिर और पतंग ना आसमान में कहीं दूर बाती चली गई। तुम वीर तकों से देखती रही, फिर आहिस्ता से बोले, हर खूबसूरत के हमेशा नहीं रहती। मैंने जवाब दिया, मगर ये वापस आ सकती है। तुमने सर हिला दिया, सब वापस नहीं आते। न कोई शौर था, न कोई शिकस्त हुई, बस हाथों से एक नरम सी रुखसत हुई। हमने जिसे अपना आसमान समझा था, वही निगाहों से उझल हुए। तुम्हारे बाद मैं कई बार छत पर गया हूं, हवा भी चलती है, आसमान अब भी वैसा ही है। पतंगी अब भी उड़ती है, मगर उनमें कोई भी उस पतंग जैसी नहीं लगती। शायद इसलिए कि मसला पतंग का नहीं था, मसला उस शख्स का था जो मेरे साथ आसमान देखता था। अब हर रंग फीका सा लगता है, हर मंजर तन्हा सा लगता है। जो शख्स कभी मेरी बुलंदी था, उसके बाद आसमान भी छोटा सा लगता है। लोग कहते हैं जो कट जाए उसे भूल जाना चाहिए, मगर दिल अजीब चीज है, वो कटी हुई पतंगों का भी इंतजार करता है। हालान के जानता है कि वो कभी वापस नहीं आते। रात के आखिरी हिस्से में मैं कब से छत पर खड़ा, खाली आसमान देखता हूँ। आज सोचता हूँ शायद मोहब्बत भी पतंग जैसी होती है। हम पूरी ताकत से उसे थामते हैं, हवा के साथ उसे ऊपर ले जाते हैं, और फिर एक दिन बगैर किसी ऐलान के दूर हाथ से निकल जाती है। हमने मोहब्बत को पतंग जाना था, हर ख्वाब को अपना आसमान माना था। फिर जाना कुछ रिश्ते कट भी जाएं तो उनका रंग उम्र
घर साथ रहता है। अगर कभी सर्दी आती किसी दोपहर, तुम किसी चक्कर के लिए घूर चलाती हुई पैकनू दूधी थे, और दिल अचानक पाही हो जाए तो रुक जाना क्योंकि मुमकिन है वो सिर्फ देख पतंगना, वो किसी ऐसी मोहब्बत की याद हो जिसने तुम्हें आसमान को दिखाया, मगर खुद हवा के साथ की ओर खो गए। और तुम मेरी छत तक रंग भरने की पतंगी लटकी होती थी, कुछ नई, कुछ पुरानी, और कुछ ऐसी जंग के कागज पर वक्त के निशान थे। दुकान वाला अक्सर कहता था, पतंग की असल खूबसूरती उड़ने में नहीं, कटने से पहले की बुलंदी में होती है। तब ये बात अजीब लगती थी, फिर तुम मिले और समझ आ गई, ये कैसी उड़ान थी जो थम सी गई, ये कैसी दुआ थी जो कम सी गई। हमने आसमान को अपना समझ लिया था, मगर किस्मत की डूर कहीं गुम सी गई। तुम्हीं छतों पर जाना पसंद था, खास तौर पर सर्दियों की धूप में हवा चलती, पतंगी नाचती, और तुम बच्चों की तरह खुश हो जाती थे। मैं पूछता, इतनी खुशी किस बात की? तुम आसमान की तरफ देख कर कहते, क्योंकि कुछ चीजें जमीन पर रह कर नहीं समझी जाते। मैं हंस देता था, मगर तुम संजीदा होती थी। एक दिन हम दोनों ने एक ही पतंग उड़ाई थी, डोर मेरे हाथ में थी और तुम हवा का रुख बता रही थी। पतंग बहुत ऊंची चली गई थी, इतनी मची कि हमें लगा शायद अब कभी नीचे ना आए। फिर चांद और पतंग ना आसमान में कहीं दूर बहती चली गई। तुम वीर तकों से देखती रही, फिर आहिस्ता से बोले, हर खूबसूरत चीज हमेशा नहीं रहती। मैंने जवाब दिया, मगर से आ सकती है। तुमने सर हिला दिया, सब वापस नहीं आते। न कोई शौर था, न कोई शिकस्त हुई, बस हाथों से एक नरम सी रुखसत हुई। हमने जिसे अपना आसमान समझा था, वही निगाहों से उझल हुए। तुम्हारे बाद मैं कई बार छत पर गया हूं, आप भी चलती है, आसमान अब भी वैसा ही है, पतंगी अब भी उड़ती है, मगर उनमें कोई भी उस पतंग जैसी नहीं लगती। शायद इसलिए
कि मसला पतंग का नहीं था, मसला उस शख्स का था जो मेरे साथ आसमान देखता था। अब हर रंग फीका सा लगता है, हर मंजर तन्हा सा लगता है। जो शख्स कभी मेरी बुलंदी था, उसके बाद आसमान भी छोटा सा लगता है। लोग कहते हैं जो कट जाए उसे भूल जाना चाहिए, मगर दिल अजीब चीज है, वो कटी हुई पतंगों का भी इंतजार करता है। हालान के जानता है कि वो कभी वापस नहीं आते। रात के आखिरी हिस्से में मैं कस छप्पर खड़ा, खाली आसमान देखता हूँ। आज सोचता हूँ शायद मोहब्बत भी पतंग जैसी होती है। हम पूरी ताकत से उसे थामते हैं, हवा के साथ उसे ऊपर ले जाते हैं, और फिर एक दिन बगैर किसी ऐलान के दूर हाथ से निकल जाती है। हमने मोहब्बत को पतंग जाना था, हर ख्वाब को अपना आसमान माना था। फिर जाना कुछ रिश्ते कट भी जाएं तो उनका रंग उम्र घर साथ रहता है। अगर कभी सर्दी होती किसी दोपहर, तुम किसी चक्कर के लिए घोड़ चलाती हुई तकनू दूध थे, और दिल अचानक पाही हो जाए तो रुक जाना क्योंकि मुमकिन है वो सिर्फ देख पतंगना, वो किसी ऐसी मोहब्बत की याद हो जिसने तुम्हें आसमान को दिखाया, मगर खुद हवा के साथ भी उड़ खोगे। और तुम मेरी छत तक रंग भरने की पतंगी लटकी होती थी, कुछ नई, कुछ पुरानी, और कुछ ऐसी जंग के कागज पर वक्त के निशान थे। दुकान वाला अक्सर कहता था, पतंग की असल खूबसूरती उड़ने में नहीं, कटने से पहले की बुलंदी में होती है। तब ये बात अजीब लगती थी, फिर तुम मिले और समझ आ गई, ये कैसी उड़ान थी जो थम सी गई, ये कैसी दुआ थी जो कम सी गई। हमने आसमान को अपना समझ लिया था, मगर किस्मत की डूर कहीं गुम सी गई। तुम्ही छतों पर जाना पसंद था, खास तौर पर सर्दियों की धूप में। हवा चलती, पतंगी नाचती, और तुम बच्चों की तरह खुश हो जाती थे। मैं पूछता,
इतनी खुशी किस बात की, तुम आसमान की तरफ देख कर कहते क्यों कि कुछ चीजें जमीन पर रह कर नहीं समझी जाते। मैं हंस देता था मगर तुम संजीदा होती थी। एक दिन हम दोनों ने एक ही पतंग उड़ाई थी, डोर मेरे हाथ में थी और तुम हवा का रुख बता रही थी। पतंग बहुत ऊंची चली गई थी, इतनी मची कि हमें लगा शायद अब कभी नीचे ना आए। फिर चांद और पतंग ना आसमान में कहीं दूर बाती चली गई। तुम तीर तकों से देखती रही, फिर आहिस्ता से बोले हर खूबसूरत के हमेशा नहीं रहती। मैंने जवाब दिया मगर ये वापस आ सकती है। तुमने सर हिला दिया, सब वापस नहीं आते। न कोई शौर था न कोई शिकस्त हुई, बस हाथों से एक नरम सी रुखसत हुई। हमने जिसे अपना आसमान समझा था वही निगाहों से उझल हुए।